तो यह दुनिया का सबसे बड़ा पेपर पॉप और यह दुनिया का सबसे छोटा पेपर पॉप, और क्या इस पेपर पॉप की आवाज इस बड़े वाले पेपर पॉप से ज्यादा होगी? इसी चीज को चेक करने के लिए मैं बनाऊंगा एक 3 टाइप के पेपर पॉप, और इन तीनों पेपरों की आवाज को चेक करूंगा मैं इस आवाज मीटर में कि कौन से पेपर पॉप की आवाज सबसे ज्यादा तेज होती है। तो सबसे पहले ट्राई करते हैं इस छोटे वाले पेपर पॉप के साथ 43 डेसिबल। और अब ट्राई करते हैं इस मीडियम साइज के पेपर पॉप के साथ 78 डेसिबल। तो इस स्मॉल वाले पेपर पॉप की आवाज थी 43 डेसिबल और ये मीडियम साइज के पेपर पॉप की आवाज थी 78 डेसिबल। तो अब चेक करते हैं अपने बड़े वाले पेपर पॉप के साथ, और जिसके लिए यूज किया मैंने नोटबुक के बीच वाले पेज, क्योंकि इससे बड़ा पेपर मुझे दुनिया में मिला ही नहीं, इसलिए अब हमें इसी से काम चलाना पड़ेगा। 95 डेसिबल।